ये है ओरियो। स्पिनच फ्राई हो रही है, बारिश अंदर आ गए। ये देखें, हम वीडियो बना रहे थे, बहुत तेज तूफान आ गया है, बारिश भी आ गई बहुत तेज। ये भी वेदर में नहीं था, अचानक ही ये आ गया तूफान। मैंने कहा आपसे शेयर कर दूं, बहुत ज़्यादा तूफान है ये। ये देखें, बहुत तेज आ गया। आज वेदर में बारिश थी नहीं, ना ही है तूफान था, मगर अचानक से आ गया। जिया चुच्चू बाहर आ गई है। अब चले अंदर बेटा, चले। चले वो कंप्लीट करे ना वीडियो अपनी। चले अब आप दूसरी वीडियो बना लेना। जिया आए, वो कंप्लीट करें बेटा। चले आपसे वो कंप्लीट करते हैं वीडियो, मैं दिखाती हूँ आपको अंदर जाके। बहुत तेज़ बारिश है।